अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। बड़ी ईद पर सख्त गर्मी के बायस हमारे रेफ्रिजरेटर्स पर एक्स्ट्रा बोझ पड़ जाता है, क्योंकि हमें अपने गोश्त के साथ साथ बाज़ दफ़ा रिश्तेदारों वगैरह का गोश्त भी रखना पड़ जाता है, जो बड़े आराम से कह देते हैं कि अभी अपने पास रख लें, बाद में ले जाएंगे। तो ऐसे में फ्रिज को बिना रेस्ट किए कंटिन्यू चलना पड़ता है, साथ में फ्रिज को बार बार भी खोलना पड़ता है। तो अगर इसमें थोड़ी बहुत कूलिंग बनती भी हो तो साथ साथ ही निकल जाती है। बहुत से लोगों के रेफ्रिजरेटर सिर्फ और सिर्फ ईद वाले दिनों में खराब हो जाते हैं। उनकी रीजन सिर्फ और सिर्फ यही होती है कि ईद के दिनों में फ्रिज पे लोड ज्यादा हो जाता है, उस वजह से कंप्रेसर पे भी लोड ज्यादा हो जाता है और ज्यादा गर्मी की वजह से वो ये बर्दाश्त नहीं कर पाता और फ्रिज में कोई ना कोई मसला पैदा हो जाता है। वैसे तो इस मसले के हल के लिए मैं एक प्रॉपर वीडियो बना चुका हूं, आप वो देखकर इसका प्रॉपर हल भी कर सकते हैं, लेकिन इस वक्त मैं आपको क्विक एक्शन बताने वाला हूं जो आप कम से कम ईद के दिनों में लाजमी कर लें और फिर फ्रिज की परफॉर्मेंस और उसकी कूलिंग को लेकर टेंशन फ्री हो जाएं। कोई मुश्किल या टेक्निकल काम नहीं है, करना बस आपने ये है कि सिर्फ और सिर्फ फ्रिज के पीछे उसकी जालियां अगर साफ कर सकें तो बहुत अच्छी बात है, परफॉर्मेंस ज्यादा इफेक्टिव हो जाएगी। वरना फ्रिज को दीवार से थोड़े फासले पर कर लें और इसके पीछे स्लो स्पीड में पेडेस्ट्रल फैन लगा दें। अब उसमें आप 12 वोल्ट का भी लगा सकते हैं, 220 का भी लगा सकते हैं। हमें सिर्फ इसके पीछे वाली जालियों पे हवा की जरूरत है, जिसकी वजह से फ्रिज की कूलिंग अच्छी होगी, कंप्रेसर हीट एक्सीड नहीं करेगा, वो गर्मी के बाद ट्रिप नहीं होगा, वो अच्छा काम करेगा, जल्दी कूलिंग करेगा और टाइम पे ट्रिप भी होगा। कंटिन्यू चलने की वजह से बिजली के बिल में इजाफा भी नहीं होगा और कंप्रेसर के जलने की टेंशन भी नहीं रहेगी। भले ही फ्रिज के ऊपर सीलिंग फैन लगा हो, लेकिन सीलिंग फैन की हवा फ्रिज के कंप्रेसर तक नहीं आती, इसलिए हमें इसके पीछे पंखा लगाना लाजमी है। और जिन रेफ्रिजरेटर्स के पीछे जालियां नहीं लगी होती, उनकी जालियां अंदर की तरफ होती हैं, उस सूरत में भी हमें कम से कम ईद के दिनों में फ्रिज के पीछे आरजी तौर पर पंखे को लगा देना है। आपके फ्रिज की कूलिंग की टेंशन बिल्कुल खत्म हो जाएगी। आप यकीन करें, इस पंखे की वजह से फ्रिज की एफिशिएंसी बूस्ट हो जाएगी। और ईद के दिनों के बाद आप दूसरे वाली वीडियो देख के आप इसी तरह का एक प्रॉपर हल भी कर सकते हैं, जिसमें मैंने फ्रिज के पीछे 12 वोल्ट का फैन लगाया है, जो ज्यादा बिजली भी नहीं लेता और इसके कंप्रेसर को मुनासिब हवा देता रहता है, जिससे फ्रिज की एफिशिएंसी और इसकी कूलिंग बढ़ जाती है। इसके साथ साथ फ्रेंड्स एक और जरूरी टिप देता चलूं कि ईद के दिनों में फ्रिज का कंप्रेसर ज्यादा देर चलता है, वो ज्यादा देर बंद नहीं होता और जब तक कंप्रेसर बंद नहीं हो, फ्रिज के अंदर से बर्फ मेल्ट होने की वजह से कंप्रेसर के ऊपर वाले ट्रे में पानी नहीं आता। तो आपने इसके इस ट्रे में ग्लास से खुद से पानी डालते रहना है। इसके अंदर पानी डालते रहेंगे तो भी इसकी एफिशिएंसी बहुत ज्यादा अच्छी हो जाएगी। कम से कम ईद के दिनों में फ्रिज अपनी प्लेट पे इतनी बर्फ नहीं बना पाता कि वो बाद में मेल्ट हो और उसका पानी बने और वो पानी कंप्रेसर को ठंडा करने का बाइस बने। उम्मीद है आपको ये छोटी सी टिप बहुत पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और दोस्तों में शेयर लाजमी कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अपना और अपनों का ख्याल रखिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज।